शकल आ रहा है, फोटो में आ रहा है शकल। हाँ अबे फोटो कहाँ आ रहा है सही। वहाँ पे खड़ा होने में बहुत मजा है, जब पानी गिरेगा वहाँ पर हाँ। भी मस्त आ रहा है देखो। सेल्फी कैसा आ रहा है? चल रहा है या किसी का दिमाग चल रहा है। ये तो बहुत छोटा है, दुबई वाला जो है बहुत तगड़ा है वो। इसमें बेहतरीन